हर दिन मुझे भर दिया जाता है, पर असली खुशी तब मिलती है जब वो पूंछ हिलाते हुए मेरे पास आता है। वो भरोसा ही मेरी पहचान है। मुझे उलझाना इसका शौक है, पर हर खींच में एक अजीब सी खुशी है। टूटी नहीं, बस और मजबूत बनती जाती हूँ। मुझे बार बार चबाया जाता है, पर हर निशान एक याद है। वफादारी का स्वाद ऐसा ही होता है, थोड़ा दर्द पर सच्चा।